मम्मी हमने नहीं तोड़ा। तुम बहुत गंदे थे। मम्मी सोच रही है कि मैंने ही उसका सैंडल तोड़ा, पर मैंने नहीं तोड़ा है, तो छोटी ही तोड़ दी है। मैं कुछ इस तरह डिजाइन इसका तैयार कर लेता हूँ। मेरे इस काम पर आप लोग एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज। मम्मी का सैंडल बन के तैयार हो गया। सितारे भी कुछ लगा देता हूँ, इस पर कुछ चिपका भी देता हूँ। लो अब बन के तैयार हो गया है। मम्मी तुम देखो मैं तुम्हारे लिए मैं क्या बनाया हूँ। सॉरी बेटा, मुझसे गलती हो गई। सॉरी मम्मी मत कहो, मैं तुम्हारे लिए देखो कितना अच्छा सैंडल बनाया है। इसको पहन के तुम बहुत ही अच्छा लगोगे।